कुत्ते को रोटी कब देनी चाहिए? चलो जानते हैं उसे पहले। हे माता रानी, जो भी आपके चरणों में लाइक एवं सब्सक्राइब समर्पित करें, कमेंट में जय माता दी लिखे, उसके जीवन में अपार खुशियां भर देना। काले कुत्ते को भोजन देने से बाबा भैरव प्रसन्न होते हैं और शनि केतु की अशुभता दूर होती है। कुत्ते को तेल से चुपड़ी रोटी खिलाने से राहु केतु शनि के दोषों का निवारण होता है। मान्यता है कि रोज सुबह शाम काले कुत्ते को रोटी खिलाई जाए तो कर्ज से जल्द छुटकारा मिलता है,